نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم صدق الله العظيم برادران اسلام کسی چیز کی پہچان اور معرفت اور اس کے کمالات سے واقفیت اس سے استفادے کی راہوں کو ہموار کرتی ہے. جس کو آپ اتنا پہچانیں گے اس سے اتنا فائدہ اٹھائیں گے. جس کے کمال سے آپ جتنا واقف ہوں گے اس کے کمالات سے اتنا استفادہ کر سکیں گے. اسی لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف اور آپ کے کمالات اور آپ کی عظمت اس کو بار بار دہرایا جاتا ہے تاکہ مسلمان کے قلب میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی معرفت آئے اور ان کے کمالات کا اس کو علم ہو بندے کو, اور پھر ان کے کمالات کے جاننے کی وجہ سے ان کی اتباع کا فائدہ آدمی پر کھلے. کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اصل ہے. کسی بندے کو فائدے کے لیے آپ کی اتباع اصل ہے, اور اتباع میں آسانی ہو جاتی ہے جب محبت ہو, اور محبت ہوا کرتی ہے کمال کی وجہ سے, اور کمال کا علم جب حاصل ہوگا تو نتیجے مرتب ہوں گے. اس لیے یہ ایک دوسرے سے اس طرح سے مربوط ہیں. اسی لیے علماء ہمیشہ اس بات کا دھیان دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ذکر مبارک ہو تو صرف ذکر عید ذکر نہ ہو, ذکر ہو اس کے ساتھ مسلمانوں کو رابطہ بتایا جائے ذکر کے ساتھ میں عمل کا. اب آپ کے ذکر سے عمل کی یہ راہ ہے, اتباع کی یہ راہ ہے. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ محبت اور عقیدت ہوتی ہے لیکن اس سے فائدے کی شرطیں ہوتی ہیں. علماء نے یہاں تک لکھا ہے کہ حضرت ابو طالب کو, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں, جتنی محبت اور عقیدت اپنے بھتیجے کے ساتھ تھی, یعنی سرکار کے ساتھ میں تھی, شاید اتنی کسی عام مسلمان کو, صحابہ کو مستثنا کر کے, بہت زیادہ محبت تھی, بہت زیادہ عقیدت تھی. اتنی زیادہ محبت اور عقیدت تھی کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر شدائد آئے, تکلیفیں آئیں, مصیبتیں آئیں, ان مصیبتوں میں وہ شریک رہے. اس وقت میں حضور کو چھوڑا نہیں, انہوں نے مصیبتوں کو اپنے اوپر لیا اور مصیبتوں میں حضور کے ساتھ رہے کہ بھتیجے پہ مصیبت تو میرے پہ بھی مصیبت, حالانکہ ایمان نہیں لائے تھے. علماء نے لکھا ہے کہ ایسے شدائد میں وہ حضور کے ساتھ رہے کہ عام مسلمان جو حضور کی محبت کا دعویٰ کرتا ہے اس سے بھی مشکل ہے. کیونکہ اس زمانے میں ہم لوگ محبت تو سرکار سے کرتے ہیں لیکن جب آپ کی اتباع کا مسئلہ آتا ہے, آپ کی بات ماننے کا مسئلہ آتا ہے تو ہم لوگ پیچھے ہو جاتے ہیں, ہمارا نفس ساتھ نہیں دیتا. ان کے اندر وہ قوت تھی کہ وہ ساتھ بھی دیتے تھے. اب شعب ابی طالب میں محصور ہونے کا قصہ کتنا بڑا واقعہ ہے. مشرکین مکہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بائیکاٹ کر دیا تھا اور ان کے خاندان کے ساتھ میں بائیکاٹ کر دیا تھا. وہ ان سے بولنا نہیں, ملنا نہیں, ان سے خریدنا نہیں, ان کو بیچنا نہیں, کوئی چیز ان تک پہنچنے دینا نہیں, ہمارا ان سے کوئی واسطہ نہیں. اور یہ معاہدہ لکھ کے خانہ کعبہ میں لٹکا دیا تھا ان لوگوں نے.
और जो चीज बिलइत्तफाक तय होती उसको खाने काबा में आवेदन कर दिया जाता था और उसकी कोई मुखालफत की हिम्मत नहीं करता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 2.5 से 3 साल का टाइम ऐसा गुजरा है जिसमें कोई चीज खाने को नहीं होती थी, दरख्तों के छालें खाते थे, बबूल की फलियां जो हैं वो खाया करते थे, भूख प्यास फाका शिद्दत सर्दी गर्मी सारी चीजें रहती थी और पूरे खानदान पर थी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें हजरत अबू तालिब भी रहते थे, साथ में थे। बिलआखिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू तालिब से फरमाया कि वो जो मुआहदा कुरैश मक्का ने अपनी मुखालफत में लटकाया हुआ है उसको तो दीमक ने खा लिया है, सिवाय अल्लाह के नाम के वहां पे कुछ बाकी नहीं। आप कहें इन लोगों से, चुनांचे अबू तालिब ने उन लोगों से कहा कि मेरे भतीजे यूं कह रहे हैं, अरे कि वहां जाने का मौका देखने का मौका तो नहीं हुआ, लेकिन वो यूं कह रहे हैं कि वो जो कुछ मुआहदा और एग्रीमेंट लिखा हुआ है उसको सब दीमक ने खा लिया है, सिवाय वहां अल्लाह के नाम के कुछ नहीं। मुशरिकीन ने जाके वहां देखा तो वाकईतन वैसा ही था जैसे सरकार ने पेशिंग गोई फरमाई थी, सब खत्म हो चुका था। भाई जब अल्लाह ने खाने काबा से तुम्हारे एग्रीमेंट को खत्म कर दिया है दीमक को खिला के, तो अब क्यों हमारे साथ रखते हो? फिर उन्होंने वो बायकॉट खत्म किया। शदाइद में इतना साथ थे अबू तालिब लेकिन ईमान नहीं लाए थे, नजात भी नहीं मिली। हुजूर ने फरमाया कि सबसे कम अजाब अबू तालिब को होता है और वो ये है कि उनको जूतियां आग की पहनाई गई हैं और एक रिवायत में है पहनाई जाएंगी कियामत में, और वो ये समझेंगे कि मुझे सबसे ज्यादा सख्त अजाब हो रहा है। बाद लोगों को यहां यह शुबा हो सकता है कि अबू तालिब मोमिन नहीं थे, यानी ईमान नहीं लाए थे, इस वजह से शायद। उलमा ने फरमाया है कि हां ईमान लाने और नहीं लाने का जरूर फर्क पड़ता है, ईमान लाकर नहीं मानना और ईमान नहीं लाकर नहीं मानना, दोनों में फर्क जरूर पड़ता है। लेकिन इतना ही पड़ेगा कि ईमान वाला होकर भी नाफरमान है तो नाफरमानी की सजा भुगतनी पड़ेगी, सिर्फ मोहब्बत की वजह से नाफरमानियां माफ नहीं कर दी जाएंगी। जैसे एक साहब को शराब की आदत थी, शराब की हुरमत नाजिल हो गई, 3 मरतबा वो पकड़े गए और 3 मरतबा शराब पीने की सजा उन पे लगी, तो 3री मरतबा में एक आदमी ने उन पर लानत की, एक साहबी ने, अजीब खुदा की इस पे लानत हो के बावजूद हराम होने के फिर इसमें पड़ता है और पकड़ा भी जाता है, मार भी खाता है, फिर भी पकड़ा जाता है। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए थे, आपने फरमाया कि इस पे लानत मत करो, इसलिए कि ये अल्लाह से और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। ये फरमाया कि इस पर लानत मत करो, इसलिए कि ये अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है। लेकिन उलमा ने फरमाया कि अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करता है ये फरमाकर आपने सजा नहीं रोकी, सजा तो बराबर हो रही थी, सिर्फ लानत को मना फरमाया, क्योंकि लानत का मतलब है अल्लाह की रहमत से बिल्कुल मायूस कर देने का और अल्लाह की रहमत से दूर कर देने का, तो सजा तो नहीं रोकी, हां लानत से मना फरमाया, ईमान वाले थे। इत्तबा मेरे दोस्तों ये असल है और इसी असल की वजह से जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतें और आपकी तालीमात बयान की जाएंगी तो वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही का बयान शुमार होता है। हजरत शाह फजल रहमान गंज मुरादाबादी, आपने नाम सुना होगा, एक बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे हैं, उनके पास एक साहब आए और कहने लगे हजरत आप कभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र नहीं करते, जिक्र मुबारक जैसे आम मारूफ और मुताद है लोगों में। फरमाया कि भाई हम तो हर वक्त करते हैं, और फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये जिक्र ही तो है और क्या है। फरमाया कि अगर हुजूर ना होते तो हमें कौन बताता कि ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देना है। तो असल यह है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होगा आपकी सुन्नतों की शक्ल में, आपकी तालीमात की शक्ल में, आपके अहकाम की शक्ल में, वो सरकार के जिक्र को शामिल होगा, वो उसके बगैर हमारे पास आई ही नहीं है चीज। कोई कह सकता है कि आपका नाम नहीं लेते, बाज मरतबा नाम नहीं आता, तो नाम नहीं लेना बाज मरतबा ये कोई खास बात नहीं होती, बाज मरतबा नाम नहीं लेना लेने से भी ज्यादा अहम होता है, बाज मरतबा नाम नहीं लेना लेने से ज्यादा अहम हो जाता है। आप बोलेंगे वो कैसे? पुराने करीम में अल्लाह ने फरमाया कि इन्ना अंजलनाहू फी लैलतुल कद्र, हमने इसको लैलतुल कद्र में उतारा है। किसको भाई? नाम नहीं लिया, जिसको उतारा है उसका नाम नहीं लिया।
और नाम इसलिए नहीं लिया कि उसकी अजमत बताना है कि ये इतनी बड़ी बड़ी बात है कि इसका नाम नहीं लेने के बावजूद तुमको समझना चाहिए। कब्र में जब फरिश्ते आएंगे, मुनकर नकीर सवाल करेंगे, हर ईमान वाले से सवाल करते हैं, हर आदमी से सवाल करते हैं, मोमिन हो के काफिर हो, उसमें जो तीसरा सवाल है वो है मा तकूलु फी हादर रसूल फी हादर रजुल, आप इन साहब के बारे में क्या कहते हैं, आप इन साहब के बारे में क्या कहते हैं। उलमा ने फरमाया कि यहां हुजूर का नाम नहीं लेंगे वो लोग, इसी वजह से अरबी के अल्फाज मा तकूलु फी हादर रजुल। बाज रिवायतों में जो नाम आया है वो रावी की तस्सीर है, हादर रजुल से कौन मुराद है, यानी सवाल कहीं किसी को गुमान ना हो जाए कि शायद किसी और शख्स के बारे में सवाल हो, इसलिए रावी ने वजाहत कर दी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सवाल होगा वो, इसलिए रावी ने नाम का इजाफा किया है, वरना असल रिवायत में मा तकूलु फी हादर रजुल है, मन रब्बू का मा दीनू का व मा तकूलु फी हादर रजुल, तुम्हारा रब कौन है और तुम्हारे जिंदगी गुजारने का तरीका क्या था और तुम इन साहब के बारे में क्या राय रखते हो, क्या क्या तुम्हारा अकीदा और ईमान है। अगर ईमान वाला होगा सुबह और शाम आपके तज़किरे में रहा, आपकी सुन्नतों में रहा, आपके अहवाल में रहा, आप पर ईमान रखा और आपके ईमान के साथ में उसकी मौत आई, तो फिर देखते ही फौरन पहचान लेगा और कहेगा हुआ अब्दुल्लाह व रसूलुहु, ये अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह के रसूल हैं, मोहम्मद सैयदना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाम भी ले लेगा और आपकी रिसालत की गवाही भी दे देगा और आपकी अब्दियत की गवाही भी दे देगा। बाद मरतबा नाम के साथ जिक्र हो जाता है और बाद मरतबा नहीं होता, और नाम और काम में काम जो है वो ज्यादा जिक्र की चीज होती है, और कभी कभी मोहब्बतन नाम का भी जिक्र होना चाहिए क्योंकि नाम के जिक्र में भी फजीलत है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जिक्र हो, आपकी पैदाइश का जिक्र हो, आपके बचपन का जिक्र हो, आपके खाने पीने का जिक्र हो, आपके जवानी का जिक्र हो, आपकी शादी का जिक्र हो, आपकी कारोबार का मामलात का जिक्र हो, ये भी मोहब्बत का तकाजा है। मन अहब्बा शैयन अक्सर ज़िक्र हो, जो आदमी किसी से मोहब्बत करता है तो उसका तज़किरा करता है, और वो मोहब्बत ही क्या जिसमें जिक्र ना आए बार बार, याद ना आए बार बार। मोहब्बत ऐसी चीज है कि कल्ब को अलाका हो जाता है, दिल अटक जाता है उसमें, और जब दिल अटक जाता है तो आदमी किसी न किसी उनवान से जिक्र ले आया करता है, याद आया करती है, याद हुआ करता है, चाहे अच्छी चीज से मोहब्बत हो चाहे बुरी चीज से मोहब्बत हो। एक कंजूस का वाकया लिखा है एक बुजुर्ग ने कि वो कभी किसी को एक पैसा नहीं देने वाला, उसने किसी वजह से किसी को मुर्गी दे दी, अब तो उस पर हर वक्त सवार होता था कि वो मैंने इसको मुर्गी दी है, अब वो मुर्गी हर मजलिस में वो फला किस्सा उस दिन पेश आया था जिस दिन मैंने आपको मुर्गी दी थी, फला बार फला साहब आए थे, हाँ फला साहब उस दिन आए थे ना मुर्गी दे के, मैं 2 ही दिन हुआ था। लोगों ने कहा कि ये क्या मुर्गी इस पे सवार है यार, वे सब लोगों ने कहा कि भाई इसे जान छोड़ाओ इसको, इसकी मुर्गी वापस करो, उसकी मुर्गी वापस की, कहने लगे आइंदा इसका जिक्र मत करना मुर्गी उर्गी का। बस छोटी चीज हो, दनी चीज हो या अजीज चीज हो, जब सर पे सवार होती है तो फिर आदमी उसका बार बार जिक्र किया करता है। और मेरे दोस्तों, दीन और शायर दीन और असास दीन और उसमें सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गिरामी, उससे तो मुसलमान को इतनी मोहब्बत होनी चाहिए कि बस कोई बहाना चाहिए, बात में बात निकले हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ जाए, कोई चीज हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत का जिक्र आ जाए, ये आप ऐसा करते थे, ये ऐसा करना है इसलिए कि ये सुन्नत है, ये काम ऐसे किया जाता है इसलिए कि ये सुन्नत है। हमने बुजुर्गों को उनके हालात जिंदगी में भी देखा है और जिन बुजुर्गों को उनकी हयात में दुनिया में देखा है उनके ऊपर इसका बड़ा सवाल रहता था हमेशा कि ये काम सुन्नत है, ये काम मुस्ताहब है, इसको हुजूर ने पसंद फरमाया है, ये हुजूर पसंद फरमाते थे, हुजूर ऐसे खाते थे, हुजूर ऐसे रहते थे, ये अलामत है मोहब्बत की। बल्कि बाल बुजुर्ग हमने ऐसे देखे हैं कि वो हुजूर के नाम को सुनते और जैसे उनके कान में नाम पड़ा और आंखों से आंसू टपक गए। हजरत शेखुल हदीस मौलाना ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह, फ़ज़ाइल आमाल जिन्होंने लिखा है ना, तबलीग वाले जिनकी किताब पढ़ते हैं उनके लिए तो एक आदमी आंसू पोंछने के लिए मुकर्रर था, हुजूर का जिक्र सुनते थे टप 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 टप, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, चूंकि वो हमारे उस्ताद भी होते हैं, हमने उनसे मुसलसलात की सनद ली है, हदीस की एक किस्म है हदीस मुसलसलात नाम की, वो साल में एक मरतबा पढ़ाते थे और उसकी सनद देते थे, तो फिर हमें भी पता चला, हम साल में वो मखसूस तलबा को ही दी जाती है, हर एक को नहीं दी जाती थी, जो आलिम होने के वाले हैं उनको दी जाती थी, तो फिर हमें भी पता चल गया, हम भी पहुंचे तो हमको उनके शागिर्दी का शर्फ हासिल है। बस हुजूर की जहां सरकार का जिक्र आया और उनकी आंखों से आंसू टपके, इतना हर वक्त गलबा रहता था उन पर हुजूर की मोहब्बत का,
हालांकि आदमी रोता भी है तो आप देखें कि बाज मरतबा ज्यादा रोते रोते आंख खुश्क हो जाते हैं, लेकिन बाज लोगों के कुलूब में इतनी रिक्कत होती है, इतनी अवाहियत होती है और इतना नर्म होता है उनका दिल कि वो रोते हुए थकता नहीं कभी, वो रोते ही रहते हैं। इसीलिए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक तो हर वक्त करने की चीज है और साल के 12 महीने करने की चीज है और रबीउल अव्वल में भी करने की चीज है। रबीउल अव्वल तो रबीउल अव्वल ही है। हज़रतुल्लाह अली क़ारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि लिहाज़ा शहरी फिल इस्लामी फ़ज़लुन व मनक़बतुन तफ़ूक़ु अला शुहूरी रबीउन फी रबीउन फी रबीउ व नूरुन फौक़ा नूरिन फौक़ा नूरी। इस महीने को इस्लाम में एक खास फजीलत हासिल है, एक खास इसकी इसको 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 बुजुर्गी हासिल है, इसलिए कि ये एक ऐसी बात है कि इसमें एक बहार है और वो बहार के अंदर है और वो बहार फिर बहार के अंदर है। रबीउन फी रबीउन फी रबीउ, रबी माने बहार के आते हैं। पहला रबी जो है उससे मुराद सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और दूसरा जो रबी है उससे मुराद मौसम बहार है, स्प्रिंग का मौसम था, जाहिर है कि ये मौसम में होता ही है। और तीसरा ये कि महीना रबीउल अव्वल का था, रबीउन फी रबीउन फी रबीउ, एक बहार है फिर उस बहार में एक बहार है फिर उस बहार में एक बहार है। वनूरुन फौका नूरिन फौका नूरी, एक नूर है फिर मजीद नूरुन आला नूर है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर है, आपका तशरीफ लाना नूर है, आप पर किताब दिया जाना नूर है। मैंने जो आयत करीमा पढ़ी है उसमें इसी का जिक्र है। अल्लाह शानू ने फरमाया कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर आ गया। कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से नूर आ गया। वह किताब मुबीन, और खुली हुई किताब आ गई। उलमा ने फरमाया कि यहां पहले नूर से मुराद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते गिरामी है और किताब मुबीन से मुराद कुरान करीम है। तफसीरें दो हैं इसमें, एक तफसीर तो यह है कि नूर से मुराद भी कुरान करीम है और किताब मुबीन से मुराद भी कुरान करीम है। अज्जा आकुम मिनल्लाह, और इसको कहते हैं आप से बयान, यानी एक बात की तफसीर दूसरी बात से करना, एक ही बात को दो अल्फाज में बोलना। तो नूर आ गया यानी किताब मुबीन आ गई, एक तफसीर इसकी यह भी है। इस सूरत में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी पर जो दलालत होगी, जो मतलब जो निकलेगा वो इल्तजामन निकलेगा। मतलब उसका यह है कि ये किताब जो तुम्हारे पास आई, जो कि सरापा नूर है, ये किस पर आई है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो उसके साथ में लगे हुए हैं। और एक दूसरी तफसीर में यह है कि नूर से मुराद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी है और किताब मुबीन से मुराद कुरान पाक है, और दोनों तफसीरें मकबूल हैं, यानी एक सही है गलत है वैसी बात नहीं है, ये भी पॉसिबल है वो भी पॉसिबल है, क्योंकि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नूर का लफ्ज इस्तेमाल किया गया, बल्कि हुजूर के लिए बुरहान का लफ्ज भी इस्तेमाल हुआ और नूर का लफ्ज किताब के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। एक जगह पर अल्लाह ने फरमाया कि قد جاءكم برهان من ربكم وانزلنا اليكم نورا مبينا, तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बुरहान यानी वाज़ह दलील आ गई और हमने तुम्हारी तरफ नूर मुबीन नाजिल किया है। यहां उलमा फरमाते हैं कि यहां बुरहान से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद है, व अंजलना इलैकुम नूरम मुबीना से वहां मुराद कुरान पाक मुराद है। असल यह है कि बुरहान का लफ्ज किताब के लिए भी इस्तेमाल हुआ, हुजूर के लिए भी इस्तेमाल हुआ, और नूर का लफ्ज किताब के लिए भी इस्तेमाल हुआ और हुजूर के लिए भी इस्तेमाल हुआ है, इसीलिए उलमा दोनों को कबूल करते हैं। जिक्र का लफ्ज कुरान के लिए भी इस्तेमाल हुआ और हुजूर के लिए भी इस्तेमाल हुआ है। व अंजलना इलैकुम जिक्रा रसूल यतलू अलैकुम आयाती, हमने तुम्हारी तरफ जिक्र उतारा है यानी रसूल उतारा। इसमें तो कुरान पाक में खुद तशरीह है कि यहां जिक्र से मुराद हुजूर हैं। वअंजलना इलैकुम जिक्र रसूल यतलू अलैकुम आयाती, हमने तुम्हारी तरफ जिक्र उतारा है। यहां जिक्र की तफसीर कुरान से नहीं है बल्कि जिक्र की तफसीर यहां हुजूर से है और यह तफसीर खुद अल्लाह ने फरमाई है। वअंजलना इलैकुम जिक्र रसूला, उसकी तफसीर है कि जिक्र से मुराद यहां हुजूर है जो हमारी आयतें तुम पर पढ़कर सुनाते हैं और तिलावत उसकी करते हैं। और नूर का काम क्या होता है? नूर मेरे दोस्तों वो होता है कि जो जाहिर लियाइन ही मुजहिर लगैर ही, अपने से जाहिर होता है और दूसरों को जाहिर कर देता है। क्योंकि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तशरीफ आवरी हुई उसने हक को हक और बातिल के बातिल जाहिर कर दिया, शिर्क को शिर्क और तौहीद को तौहीद जाहिर कर दिया, जन्नत और अहवाल जन्नत और जहन्नम और अहवाल जहन्नम को जाहिर कर दिया, जन्नत और जन्नतियों के हालात को और जहन्नम और जहन्नमियों के हालात को जाहिर कर दिया, अल्लाह की रजा और उसकी तफसीलात
اور اللہ کی ناراضگی اور ان کی تفصیلات ان کو ظاہر کر دیا، اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نور کا لفظ بولا جاتا ہے. اور قرآن کریم میں ایک دوسرا مضمون تھوڑا سا چھیڑ دو اور اس کو مکمل کر دوں اس کے ساتھ میں، قرآن کریم میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بشر کا لفظ استعمال ہوا ہے. قل انما انا بشر مثلکم، آپ فرما دیجئے کہ میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں، انسانیت میں تمہاری طرح، یہ مطلب نہیں کہ اوصاف میں بھی تمہاری طرح، کمالات میں بھی تمہاری طرح، اعمال میں بھی تمہاری طرح، بشر ہے. اسی لیے علماء محققین یہ کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نور بھی بولا جائے گا، بشر بھی بولا جائے گا. یہ مطلب کبھی بھی نہیں نکالنا کہ اگر آپ نور ہیں تو بشر نہیں ہیں، اور اگر آپ بشر ہیں تو نور نہیں ہیں، یہ مطلب کبھی نہیں نکالنا، بلکہ ہمیشہ یہ مطلب نکال، چونکہ وہ بھی آیت ہے قرآن پاک کی، یہ بھی آیت ہے قرآن پاک کی، ہمیں تو قرآن کو ماننا ہے، حدیث کو ماننا ہے، اپنی طرف سے تھوڑی کوئی بات لگانی ہے. یوں کہا جائے گا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نورانی بشر ہیں. کیسے بشر؟ نورانی، سراپا نور ہیں، بشر ہیں لیکن سراپا نور ہیں. بشر ایسے بشر ہیں کہ ان میں کوئی شر نہیں ہے، ورنہ تو بشر میں ہے شر، دو بٹے تین ایک شیر ہے نا، بشر میں بے نکال دیا تو کیا رہتا؟ بشر ہیں آپ لیکن شر اس میں کچھ نہیں ہے. حتیٰ کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر ایک کے ساتھ شیطان ہوتا ہے. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول آپ کے ساتھ میں بھی؟ فرمایا کہ ہاں میرے ساتھ میں بھی ہے، ولیکن اسلم، لیکن وہ مسلمان ہو گیا ہے. حضور کا تو شیطان بھی مسلمان تھا. بعض لوگوں نے کہا کہ مسلمان سے مراد مسلمان ہو گیا کیونکہ وہ جنات کی قبیل ہوتی ہے، اور بعض لوگ اسلمہ بمانا انقادہ کے کرتے ہیں، یعنی وہ میرا تابع ہے، مجھ پر اپنی چلا نہیں سکتا اور چلاتا نہیں، چونکہ اسلام کے اصل معنی تابع داری کے ہیں، اتباع کے ہیں. ولیکن اسلمہ کے معنی آتے ہیں، اور ایک روایت میں ہے ولیکن اسلم، لیکن میں محفوظ رہتا ہوں، اس سے اسلم کے معنی تھے میں سالم رہتا ہوں. واحد متکلم کے صیغے کے طور پر چاہے اسلمہ پڑھو چاہے اسلمو پڑھو، اور اسلمہ کے معنی مسلمان ہونے کے لیے وہ تب بھی صحیح ہے، اور اسلمہ کے معنی فرما بردار ہو جانے کے، تابع ہو جانے کے ہیں، وہ بھی صحیح ہیں. سب معنی اس لیے یہاں جم جاتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ حال تھا، اس لیے کہ آپ سراپا نور تھے. اللہ پاک نے آپ اور خود حضور نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق کے اندر سب سے پہلے میرا نور پیدا فرمایا ہے، اور بعثت کے اعتبار سے اللہ پاک نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے آخری میں بنایا ہے. مفسرین فرماتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں کہ ایک لفظ میں اللہ نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کمالات کو جمع فرما دیا، چونکہ نور جو ہے وہ مجمع الکمالات ہوتا ہے. نور جو ہے وہ صفت وجود ہے، وجود کا اصل حصہ ہے، اور وجود سارے کمالات کا مرجع ہے. اور اصل میں یہ آیت نازل ہوئی ہے کہ اس کے مقابلے میں یہودیوں کو سمجھانے کے لیے. تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف اور ان کی تفصیلات زیادہ بتانے کے بجائے اللہ پاک نے ایک جملے میں ساری بات فرما دی. یہ تو نور ہی نور ہے، سراپا نور ہے. اور اسی لیے فرمایا یہدی بہ اللہ من اتبع رضوانہ سبل السلام، جو ان کی اتباع کرے گا اور جو اللہ پاک کی رضا کو چاہے گا، اللہ پاک ان کے ذریعے سے ہدایت کے راستے اس کو دے گا، سبل دے دے گا، ایک راستہ نہیں راستے ملیں گے، اور مصیبت اور پریشانی کے نہیں سلامتی کے راستے ملیں گے. وَيُخْرِجُهُم مِّنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ بِإِذْنِهِ، اور ظلمتوں سے نکال کے نور کی طرف لائیں گے. جو نور کو مانے گا وہ نور کی طرف آئے گا. وَيَهْدِيهِمْ إِلَى صِرَاطٍ مُّسْتَقِيمٍ، اور اللہ پاک جو ان کی اتباع کریں گے ان کو صراط مستقیم پر چلائے گا. بس انشاءاللہ یہ ایک مضمون ہے، تھوڑا سا مسلسل کئی ہفتے ممکن ہے چلے گا، تو بقیہ حصہ میں بعد میں سناؤں گا. سنتیں پڑھ لیجیے، وقت ہو گیا.